इस सीएचसी के अंदर कोई अल्ट्रासाउंड की व्यवस्था नहीं है भाइयों। यहाँ पर जो महिलाएं, गर्भवती महिलाएं आती हैं, उनको 800 रुपए खर्च करके अपने अल्ट्रासाउंड करवाना पड़ता है और यहाँ पर कोई महिला सर्जन की कोई व्यवस्था नहीं है। यहाँ पर महिला मरीजों को यहाँ से रिफर कर दिया जाता है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का निर्माण समाजवादी नेता रहे स्वर्गीय मुख्तार अनीस ने करवाया था और इस सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की स्थिति देख करके बहुत दुख और बहुत कष्ट होता है। बहुत भारी मन से कहना पड़ता है कि स्वास्थ्य मामलों पर इस सरकार के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और इस सूबे के उप मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री श्री ब्रजेश पाठक जी अपनी पीठ